Assalamu alaikum. My name is Hasan Chaudhary. You're tuned into something hot. This is the Hot Review via Zoom. Assalamu alaikum. Amna. Ji, my name is Amna. Itna thanda intro. Amna kya ho gaya? My name is Amna. Main soch rahi thi ki main aaj kahun ki my name is Amna and you're watching something hot and thank you for tuning in. Lekin aap sab kuch keh dete intro mein to phir maine kaha my name is Amna. Cut. Amna ji dobara. Over to you. Aap kare aap intro. Welcome to Something Hot. This is another episode of The Hot Review. We've got lots of dramas to talk about, lots of good dramas, bad dramas, weird dramas, and absolutely absurd dramas. So, Hasan, you're joining us live from Lahore today, and aapki setting badli hui hai, aapki glasses wapas aa gayi hain, thodi si thand zyada lag rahi hai mujhe. How are you? As you know, I reached Lahore today, just today in the evening, in the afternoon, early evening. And वो है ना कि आपकी बॉडी जो थोड़ी सी वार्म जगह से जब थोड़ी सी सर्द जगह पे आती है, इवन तो जब मैं यहाँ पे आया हूँ तब मैं जिन जिन लोगों से यहाँ पे मिला उन्होंने कहा कि सर्दी कौन सी सर्दी, यहाँ पे तो सर्दी खत्म हो गई अब लाहौर में. बट क्योंकि मैं कराची से आ रहा हूँ और आपको पता है कि कराची में टी शर्ट वाला माहौल था, तो इधर आके अभी पहले दिन तो मुझे सर्दी लग रही है और मैंने अपनी हुडी के ऊपर जैकेट भी पहनी हुई है और मैंने हीटर भी लगाया हुआ है. तो होपफुली एक एक दिन करते करते एक एक लेयर मेरी कम होती जाएगी और मैं वापस एक दो लेयर्स पे आ जाऊंगा. इन्हें कब बस हसन ज्यादा लेयर्स कम नहीं नहीं ज्यादा नहीं बस एक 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 दो लेयर्स को कम करके और इंशाल्लाह फिर मैं आपको एक दो दिन बाद मजीद अपडेट दूंगा लाहौर के वेदर के ऊपर. बट सो फार सो गुड. एनके इसलिए एनके मैंने इसलिए आज पहन ली, एक तो क्योंकि दो महीने पूरे हो गए हैं तो आई एम अज्यूमिंग नाउ पीपल हैव गॉटन यूज्ड टू द नो ग्लासेस लुक. अब शायद लोग बोले कि नहीं आपने चश्मे क्यों वापस पहन लिए, आप उतार लें, आप चश्मों के बगैर ज्यादा अच्छे लगते हैं. आई कुडंट आई हैड अ लॉन्ग डे तो मैंने कहा मैं कॉन्टैक्ट्स लगाऊं फिर करूं तो कुछ नहीं हो सकता. अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल भी बीमार नहीं हूँ, मैं ठीक हम दोनों बिल्कुल ठीक है. अगर हसन कराची में होते इस वक्त हम अपनी लाइव रिकॉर्डिंग मतलब पीछे जो आपको सोफे नजर आ रहे हैं उस पर बैठे कर रहे होते हैं, मगर इंशाल्लाह as soon as you're back from Lahore we will resume our regular transmission. But I have to say Amna, it's going to take some time for me to get back to Karachi. It's okay. So, it's okay. Have fun. Yeah. I think it's okay. So anyway, moving on, Hasan, we have tons of dramas to discuss, so I don't think we have time to waste. Let's take a very quick title break and then come back, and of course whoever's watching should go and subscribe. I'm hoping that you will and like and hit the bell icon, and you don't want to miss this episode. It's going to be fun. जी हसन, ये कैसी लगी आपको क्या बात, टाइटल ब्रेक ना, क्या बात है आमना जी, क्या बात है. आपने कोई एंटीसिपेशन का लेवल इतना बिल्ड, यू व्हाई वुडंट दे वांट टू मिस दिस एपिसोड आमना जी, क्या ऐसा क्या तहलका खेल. We are going to talk about love and hormones today. Hi, hi. You, Amna, belong to that school of thought that says that love and hormones are essentially the same thing. No, why do you think that? ये आपको किस मुझे आपके अक्सर ड्रामों के रिव्यू से ऐसा लगता है कि आप शायद ना करें हसन, ना प्रीएम्प्ट करें, ना प्रीकंसीव्ड नोशंस पैदा करें, ना अल्फाज डालें मेरे मुंह में. आप ये बताएं, हमारे पास ड्रामे आज हैं छह, सात, जिसमें से सात नहीं है ड्रामे, नहीं गिनते, चलो गिनना शुरू कर देते हैं. Okay. एक तो घिसी पिटी मोहब्बत का लास्ट जो डबल एपिसोड था वो हम डिस्कस करेंगे, देन वी हैव सराब, देन वी हैव फतूर का डबल एपिसोड व्हिच केम ऑन थर्सडे एंड फ्राइडे, वी हैव रक्स बिस्मिल, वी हैव मुश्क, we have pehli si mohabbat and we have saath ho gaye na, we have seven dramas. Math tha apni commission, aapko pata mera math 88 number aaye the fsc mein 200 mein se, to matlab hai acha math hasa ji, go on. Nahi acha kya main keh raha hu ke hamare paas jo saat drama hai in saat dramon mein se do dramon ki do do kiste hai, फितूर की भी और किसी पिटी मोहब्बत की भी. तो हमने बहुत मेहनत की है आज, हमने 7+2 हमने 9 किस्तें देखी माशाल्लाह.
9 episodes. तो आप किससे शुरू करना चाहेंगे? मेरे ख्याल में हम शुरू कर लेते हैं शराब से। So, you know, Hasan, I just have one thing. Do you have anything specific to say about this? No, पहले मैं सुनना चाहूंगा कि आपके दिमाग में क्या है। मेरे दिमाग में ये है कि ये ड्रामा शुरू हुआ था to address a very, very serious psychological mental disorder called schizophrenia. जी. It was supposed to be about mental health and how we are to handle people who have mental health disorders around us, whether they are friends or family or jo bhi aise log hain unke sath kaise unke sath bartav karna chahiye, kaise unki madad karni chahiye, etc, etc. magar 23 kiston mein sharab ko unfortunately writer aur director us mode pe la ke unhone rakh diya hai ki aam insaan dekhne wala, mujhe aisa lagta hai, maybe main galat hu, aam insaan dekhne wala usko dekh ke ye sochega ki yaar aise insaan se jisko itna mental disorder hai isse Allah hi bachaye, ना कि ये सोचे कि यार मैं जानता हूँ मैं कैसे बंदे को, हाउ कैन आई हेल्प दिस पर्सन, हाउ कैन वी बी बेटर ह्यूमन बीइंग्स, हम कैसे ज्यादा अकोमोडेटिंग हो सकते हैं, हेल्पफुल हो सकते हैं, ये उस लेवल पे अब ले गए हैं 23 किस्तों में कि अब ऐसा देख के लगता है कि अस्तग़फ़िरुल्लाह, अल्लाह ना करे कि हुरैन जैसी एक लड़की जिसको इतना सिवियर मेंटल डिसऑर्डर है उससे हमारा पाला पड़े, बिकॉज आपकी जिंदगी का तो तहस नहस हो जाएगा। मतलब कैरेक्टर्स जो है ना उनकी हिम्मतें जवाब देना शुरू हो गई हैं। जो असफ़त यार की वालदा है वो बेचारी, शी इज लाइक एन एंजल, उनकी हिम्मत जवाब देनी शुरू हो गई है। और अब उन्होंने तीसरी चीज इंट्रोड्यूस कर दी है कि हम हुमा को तो नहीं इग्नोर कर रहे हैं सारे चक्कर में। आई मीन इट्स जस्ट, इट्स रियली अनफॉर्चुनेट द वे इट्स अनरैवल्ड। आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। और ऑन टॉप ऑफ एवरीथिंग एल्स जो ये अब्सर्डिटीज हो रही हैं, सबसे बड़ी जो अब्सर्डिटी मेरी नजर में है वो ये है कि असफ़त यार की जो कैरेक्टर जिस तरह से इवॉल्व किया है, मेरे पल्ले वो नहीं पड़ी बात। वो इतना आपने रिस्पॉन्सिबल एक इंसान दिखाया है कि जिसने हुरैन को उस वक्त सहारा दिया जब उसको कोई भी सहारा देने के लिए तैयार नहीं था, कोई भी उसका ख्याल करने के लिए तैयार नहीं था, और उसने बड़ी अकलमंदी के साथ, बड़े एक विद साउंड प्रेजेंस ऑफ माइंड उसने उसका ख्याल रखा और उसको डॉक्टर के पास लेके सारी चीजें की। ऑफ ऑल द पीपल हु अंडरस्टैंड हुरैन्स कंडीशन, असफ़त यार इज द लास्ट पर्सन हु शुड लाई टू हर when, especially when she is right. This is probably the only time that she's actually right. She's not hallucinating. She's not delusional. उसको असल में पता है कि ये गया है वहां पे, और वो उस पॉइंट पे जहां पे उसको बताना चाहिए था सच, ताकि उसको ये ना लगे कि वो वाकई में पागल है, असफ़त यार उसी मोड़ पे उसको झूठ बोलता है। और ठीक है, राइटर ने उसको एड्रेस कराया विद द फैक्ट कि असफ़त यार का दोस्त भी उसको यही बात कहता है कि तुम क्यों झूठ बोल रहे हो, तुमने क्यों झूठ बोला, तुम्हें बताना चाहिए था। बट दैट वाज नॉट इनफ फ्रॉम द राइटर्स पॉइंट ऑफ व्यू और फ्रॉम द डायरेक्टर्स पॉइंट ऑफ व्यू। यार आप बुलवाए ना उसको, आप या तो असफ़त यार, मेरे मुझे यही बात आमना हमेशा मुझे लगता है कि कभी कभी हम बहुत ज्यादा बातें रिपीट करते हैं, बट आप कैरेक्टर को संभाल क्यों नहीं पाते? अगर आपने एक कैरेक्टर को, या तो आप उसको शुरू से ग्रे कैरेक्टर लेके चले तो समझ में आता है कि उसके ग्रे शेड है। ये आप एक इतना अच्छा एस्पिरेशन, हमने कितनी तारीफें की हैं असफ़त यार के कैरेक्टर जिस तरह से वो लिखा गया, एस्पिरेशनल एक कैरेक्टर, उसको आपने एक अजीब सा, मतलब एक क्लाउन सा बना दिया। आप उसके एक्शन समझ नहीं आ रहे कि वो इस तरह क्यों कर रहा है, वो नमल से मिल क्यों रहा है, वो क्यों जा रहा है, वो हुरैन से झूठ, आई मीन एक बिल्कुल एक स्टुपिडिटी दूसरी स्टुपिडिटी को रास्ता देती है। पहले तो वो नमल से मिला ही क्यों जाके, फिर वो यार आपको समझ है, आप इतने अकलमंद हैं, आपको पता है नमल की नीयत खराब है, उससे आप वेरिफिकेशन ले रहे हैं कि तुमने बताया है हुरैन को, और किसने बताया होगा? मतलब है कि मतलब वो क्या नमल को क्या समझता है कि वो कौन सी नमल यहाँ पे, मतलब फरिश्ता सिर्फ इंसान है कि जो, एंड ऑनेस्टली मतलब व्हाट आई वांट टू नो इन ऑल सीरियसनेस इज व्हाट इज गोइंग ऑन इन द राइटर एंड डायरेक्टर्स माइंड। वो क्या डिपिक्ट, अब क्या वो चाहने, पर्दा का पूरा ट्रैक आप जो मैं काफी हफ्तों से कहता आ रहा हूँ, उसका मियाँ आता है हर किस में, आप उनकी एक कॉन्वर्सेशन डाल देते हैं बीच में, आप उसने मियाँ ने कह भी दिया कि नमल से भी कराओ, फौरन उसके हाथ पैर फूल गए, फिर वो नमल के, अब एक चीज आमना मेरे दिमाग में आई देखते हुए, एक इंटरेस्टिंग पॉइंट मैं ब्रिंग अप करना चाहूंगा, नमल इज एक्चुअली अ वर्स सिस्टर कंपेयर टू निशा एंड जलन। She's worse than Nisha. Yeah, because her sister is not capable of making decisions and she's not mentally sound. And she's usko exploit kar rahi hai. Plus, in this case,
एटलीस्ट अस्फंदियार, ये वाला अस्फंदियार उस वाले असफी जैसा नहीं है. वो वाला असफी जो था ना वो भी तो डगमगाया ना. ये वाला जो अस्फंदियार है ये एटलीस्ट खुद से डगमगा नहीं रहा. बट अगर आप सिर्फ कंपैरिजन उस कितनी निशा के ऊपर एक बात हुई, जलन जब देख रहे थे कितना एक हुआ, बट इसमें भी एसेंशियली ट्रैक तो वही है ना. एक बहन दूसरी बहन के शादीशुदा फियांसे भी नहीं है, ये भी नहीं है कि कोई और रिलेशनशिप है, शादी हुई है अपने एक देव वो उसके साथ क्या कहते हैं उसको, बहनोई. हम लोगों ने हरासमेंट को बहुत जेंडर स्पेसिफिक कर दिया है कि अगर एक औरत हरास हो रही होती है तो हम बहुत हाई सिचुएशन बना देते हैं. मेरे हिसाब से जो नंबल कर रही है दैट इज हरासमेंट, कि जिस तरीके से वो अस्फंदियार के पीछे जा रही है और घर तोड़ रही है और लगी हुई है, दिस इज हरासमेंट. सो आई मीन इट्स जस्ट ऑल ओवर द प्लेस. अब तक जो है हुरैन का इलाज दिखाना चाहिए था कि वो कैसे बेहतर हो रही है. वो प्रेग्नेंट हुई है, प्रेगनेंसी तो कहीं हवा में उड़ गई है उसकी, अब हमें पता ही नहीं है कि वो यू नो वो क्या बना उसका. एंड दैट होल हेयर कटिंग सीन, आप मुझे ये बताएं कि कोई मेंटली अनस्टेबल पेशेंट हो उसके कमरे में कैंची कौन माइकल लाल रखता है, वो भी अलमारी के ऊपर कैंची एक्सेसिबल है उसके लिए. आई मीन दिस काइंड ऑफ मेंटली अनस्टेबल पेशेंट्स आर यूजुअली ऑल्सो मे बी सुसाइडल और दे हैव द कैपेसिटी टू सेल्फ हार्म. कैंची पड़ी हुई है, इट्स जस्ट ऑल ओवर द प्लेस. दूसरी चीज ये कि यार छोटी छोटी डिटेल्स हसन बड़ा फर्क डालती हैं. आई मीन सोनिया हुसैन के नाखून लाल होते हैं, एक अगले सीन में एक हाथ से नेल पॉलिश उतरी होती, उसी सीन में नेल पॉलिश उतर जाती है. आई एम सॉरी, आई थिंक वी स्पेंट इनफ टाइम ऑन वी हैव. बट जाते जाते मैं एक बात कह दूंगा कि सोनिया हुसैन की परफॉर्मेंस इन शराब इज एक्सेप्शनल. ये मैं जो उनका पूरा सीन था जिस इट ट्रूली इज, मतलब इट इज, बट अनफॉर्चुनेटली आई नाउ थिंक दैट इट इज बीइंग वेस्टेड. She's put in so much effort and she is so, so, so good in Sarab Amna. So good. Jee. But unfortunately, it's being wasted because I don't think that the writer and the director are now able to do justice to the plot. Anyway. No, because it's also, it's poor direction. Main wohi baat hai na ki, I mean, ek actor ek pura apna jindal jaan de raha hai, lekin continuation ke problems aur is kisam ki details ke kenchi padi bhi hai. वो उसके बस से बाहर है. I mean, it just comes under bad direction. नहीं, ये खत्म ही हो जाना चाहिए था 2-3 हफ्ते पहले. Anyway, जी, absolutely. Let's move on to फितूर. हाँ जी. मैं एक बात कहूँ फितूर के बारे में. फितूर बताएं. मुझे बहुत अच्छा लग रहा है फितूर. बहुत अच्छा लग रहा है. मुझे मजा. I find it very entertaining. So far. It is very entertaining, yaar. It is, I don't know why. मुझे नहीं पता कि क्या वजह है, बट मुझे फितूर देख के बहुत मजा आ रहा है. वो जो सीन था ना पूरा, जब वो लोग लॉक हुए हैं कमरे में, मेरे चेहरे पे मुस्कुराहट, इवन दो मतलब वो जो लॉक होने वाला जो बड़ा मजाका खेज था कि वो लॉक हो गए एकदम ही अजीब सी बात. नहीं हो जाते हैं लॉक, हम तो मैं कमरे में बंद हो और चाबी खो जाए तो हो जाएगा. इंटरेस्टिंग, मतलब मजा आता है देख के. वो परफॉर्मेंसेज मेरे ख्याल में अच्छी हैं. और आप पिछली बार हिबा की बात कर रही थी, आई थिंक हमने हिबा को इस बात का क्रेडिट नहीं दिया. ठीक है, वो जो आप कह रही थी कि प्रॉब्ली यू नो शी डजंट फिट इनटू द रोल कास्टिंग के हिसाब से, बट इन टर्म्स ऑफ हर परफॉर्मेंस आई थिंक शी गिव्स वेरी गुड एक्सप्रेशंस. शीज गॉट गुड एक्सप्रेशंस, वुडंट यू अग्री? जो मैं देख रहा था इस एपिसोड में भी, जो उन्होंने एक्सप्रेशन दिए जब वो कमरे में बंद हुई और फिर बाकी जो उनकी सारी, आप खामोश हैं आमना, क्या हुआ भाई? आपकी खामोशी से मुझे डर लगता है. इसलिए कि आपको मेरी शक्ल भी नजर आ रही ना. मैंने अपनी खाम, मैं आपकी खामोशी से डर, घबरा गया हूँ. ओवर टू यू. ओवर टू यू. घबराना नहीं है आपने. ओवर टू यू. ओवर टू यू. नहीं, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं. फितूर इज एंजॉयबल, फिर भी थोड़ा सा एस्थेटिक से प्रॉब्लम है. आई फील दैट एज Bahaj's love interest, she's miscast, but she fits in perfectly when she's with Faisal Qureshi. Ab wo jo pura kamra band hone ka scene hota hai, wo bahut acha executed tha. Aapko samajh aati ki yaar wo kapde badalne aayi hai, uski upton gir gayi hai, wo phone karne aaya hai, and he's like, aur aap ek baat soch rahe hote hain dekhte hue ki hello, why are you so upset? It's the 21st century.
और वो एकदम कहती है कि मेरी अम्मी अभी भी 1940 में रहती हैं, यू नो। नहीं और नहीं नहीं, और फिर वो शोर मचाती है तो वो कहता है मेरी भी इज्जत है यार, क्या हो गया। वो कहती है अच्छा अब आपका अब 1940 नहीं याद आ रहा आपको। हाँ एग्जैक्टली, वो बहुत अच्छा सीन था, वो बहुत अच्छा सीन था, इट वॉज वेरी स्ट्रॉन्ग। बट देन अगेन जब वो पूरा सीन अगले एपिसोड में बहाज के घर में, हमजा के घर में जो डाइनिंग टेबल पे वो ग्लैडियोला तुन रही होती है छोटे से वाज के अंदर, वो अगेन एस्थेटिक्स मुझे प्रॉब्लम होती है ऐसी चीजें देख के, जो कि थोड़ी सी ऑफ होती अच्छा, है। अच्छा मैं वो थोड़ी ऑफ थी बात। मैं एक चीज और ऐड करना चाहूंगा इस पूरी सिचुएशन में, आई थिंक इट वाज, आई मीन हम अक्सर ये बात करते हैं कि हमारे सीनियर एक्टर्स यंग रोल्स प्ले करते हैं, बट इन दिस पर्टिकुलर केस आई वुड डिसएग्री दैट हैदर डजंट एक्चुअली लुक लाइक एन अंकल। जो उसने हैदर को अंकल बोला ना, वो मैं डिसएग्री करना चाहूंगा यार, ऐसी बात नहीं है। फैसल कुरैशी साहब ने बड़ा अपने आप को इस रोल में अच्छे तरीके से ढाला है। वन कैन से दैट ऑफ कोर्स दोनों में एज डिफरेंस है, बट मेरा नहीं ख्याल कि वो इतना कोई ऑड किस्म का एज एज डिफरेंस लगता है दोनों के अंदर। नहीं आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, अगर वो अंकल वाइब्स देते हैं तो हिबा भी बहुत यंग, मतलब 16 साल की बच्ची वाली वाइब्स नहीं देती, तो मतलब वो या थोड़ा ऑफ था, बट आई कैन अंडरस्टैंड द सीन वर्क्ड, द सीन कंप्लीटली वर्क्ड। आई थिंक फैसल एंड हिबा हैव वेरी गुड केमिस्ट्री, इट शोस, यस एब्सोल्युटली, इट शोस इन देयर सीन्स। जो वो उन उपटन वाला जो उनकी टक्कर भी हुई, फिर लीडिंग ऑन टू देयर मीटिंग इन दैट रूम एंड वो सारी चीजें, और फिर जब वो दोनों एक दूसरे के बारे में, एक मिनट, मैंने एक गल दस जरा, ये जो लड़की है अपनी दिलनशीन, she's been in love with this boy Hamza for a very long time. जी बिल्कुल। और इनका पूरा पूरा इनका सीन चल रहा है, और इन्होंने शादी वादी की बातें और कमिटमेंट और ये सब कर लिया। हाँ जी। इसने अपनी माँ को कह दिया कि मैंने शादी नहीं करनी, ये तो अंकल है बिल्कुल। But when she's sitting alone, am I mistaken or is she kind of daydreaming about him? वो जो दिखाते हैं एक सीन में कि वो सोच रही है that she's bumped into him, और फिर कमरे वाला सीन, तो वो सोच के मुस्कुरा रही है जैसे कि कोई डे ड्रीमिंग कर रहा होता है या फैंटेसाइज कर रहा होता है। आई थिंक उस वक्त वो अपनी बेवकूफी पे मुस्कुराई कि मैं एक अंकल के साथ बंद हो गई हूँ एक कमरे में, तो मैं ना घबरा क्यों गई थी। आप इतना फॉरगिविंग बड़े हैं सर, मैं आपकी ये बात बड़ी अच्छी लगती है, यू आर वेरी अकोमोडेटिंग। यार मैं हमेशा आई लाइक दैट अबाउट यू, आप औरतों में शक नहीं करते, मुझे आपकी बात बड़ी पसंद है। आप हार्ड कोर, आप फेमिनिस्ट हैं, मुझे ऐसा नहीं लगा। बहरहाल मुझे ऐसा लगा कि बिल्कुल वो कंफ्यूजिंग सीन था कि एक अंकल जो हैं, जो आपकी नजर में जो कोट अनकोट अंकल हैं, उनके बारे में आप डे ड्रीमिंग क्यों कर रही हैं भाई, क्या मतलब, माजरा क्या है। तो वो एक अजीब सीन था बिल्कुल। आप अच्छा, लेकिन अगर आप अगली एपिसोड पे आए जब ये अनफोल्डिंग होती है, और हमजा जो है नाश्ते की टेबल पे वो सारा, जब वो एक ऑरेंज जूस का डोंगा होता है पूरा, और ऐसे स्लाइस जो है वो ऐसे ऐसे करके बिखरे होते हैं नाश्ते की मेज़ पे, इस बार स्लाइसेस, इस बार तो क्रोसॉन्स थे पड़े हुए, डोनट से सर, डोनट से, हाँ जी, अच्छा, मुझे लगा डोनट और पेस्ट्रीज से, अच्छा मुझे लगा क्रोसॉन्स, डोनट्स और पेस्ट्रीज से नाश्ते की मेज पे, और वो पूरा जो शोडाउन होता है और वो सारा कुछ जो होता है। अच्छा, वो उसे एक रात पहले जब दिलनशीन अपने बिस्तर में टेक्सटिंग कर रही होती है, तो मुझे समझ नहीं आई कि मतलब, अगेन दिस इज, आई नो आई एम बीइंग टू अनरीजनेबल, लेकिन यार दो लोग सो रहे हैं, 4-16 लाइटें जल रही हैं कमरे में, आप टिक टिक कर रहे हैं, आप साइलेंट कर दें अपने फोन को, अम्मी आपकी साथ सो रही हैं, आप अम्मी नहीं, आप भी लगता है 1940 में रह रहे हैं। वो नहीं होता था हमारे 80s के जमाने में, जब एक लैंडलाइन होती थी और फोन होते थे रात को छुप छुप के, और ये डर होता था कि अम्मी ना पकड़ लें, आई मीन हेलो, इट वॉज अ बिट आउट। और फिर वो चादरें बदल जाना, यू नो, जब वो फोन पे बात कर रही होती तो चादर येलो ग्रे होती है, उसके बाद वो ब्लू हो जाती है उसी सीन के अगले सीन में। अच्छा, फिर वो बात कर रही है हमजा आई लव यू, पीछे अम्मी सुन रही है, तो मैंने कहा ये तो मतलब है कि इस, she's not very bright, is she? इससे पहले आमना, जो आपने वो बारी सारी बारी आपने वो जो सारी बात की हमजा की कॉन्फ्रंटेशन विद द पेरेंट्स, कैन आई से वहाज एक्टेड रियली वेल इन दैट सीन। वहाज इज अ वेरी गुड एक्टर, हम अक्सर उनको जो दूसरे ड्रामों में भी उनकी परफॉर्मेंसेस देखते हैं, बट इन दैट सीन जो उन्होंने अपनी वो जो जिस तरह से वो एक लव स्ट्रक ऑब्सेस्ड किस्म के लवर का जो उन्होंने दिया है एक्सप्रेशन, थोड़ी सी मुझे उनकी परफॉर्मेंस उनके जो पिछले जो हम कैरेक्टर्स देखते आ रहे हैं उनकी उनकी उन उस नजरिए से मुझे थोड़ी मुख्तलिफ लगी, तो मुझे अच्छा लगा देख के कि यार यू नो फाइनली आई थिंक जो हमने पिछले कई ड्रामे देखे हैं वहाज के, उन सब के मुकाबले में इस पर्टिकुलर कैरेक्टर ने उनको वो रूम दिया है थोड़ा सा ज्यादा कि वो खेल सके अपने कैरेक्टर्स के साथ। नहीं, कैसा लगी आपको? मैं आप बहुत दयालु बहुत हैं आप, ऐसे आपकी बड़ी अच्छी बात है ये,
आप कह रहे हैं आपको नहीं पसंद आई? नहीं, ठीक थी. It was okay. It was not nothing like, you know. It was not a very challenging scene. मेरे ख्याल है हमारा हर एक्टर जो है वो ये लव स्ट्रक, हार्ट ब्रोकन, डिस्ट्रॉट हीरो का रोल कर चुका है. और आई थिंक इट कम्स वेरी नेचुरली टू देम. जैसे लड़कियों के लिए नंद बन के बहुत ही कुत्ता कमीना हो जाना, और यू नो ये कैरेक्टर्स बड़े रेगुलर हो गए हैं. सो जो उन्होंने किया है ना, ये बड़ा एक रेगुलर सीक्वेंस था कि जी आपे से बाहर हो जाना. और मैं, आप मुझे एक बात बताएं वैसे हसन, ये सवाल मेरा ये आपके लिए है. We are in 2021. ठीक है जी, this is the 21st century. This is not the Victorian times. आप कितने लोगों को जानते हैं जो इश्क मोहब्बत में इतने बेहाल हो जाएं कि वो कहें कि अगर मुझे ये लड़की ना मिली तो मैं तो मर ही जाऊंगा. मरने से कम बात नहीं कहते. I'm not joking. Do you know anything? मैंने ये सोचा आमना, और मैंने ये सोचा, और मैंने एक्चुअली जब मैं ये सोच रहा था तो मैंने दिलनशीन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी सोचा. मैंने कहा अगर मैं दिलनशीन की जगह होता, आपको पता ना मैं इस तरह के ख्यालात सोचता रहता हूँ ड्रामे देख. मैंने कहा मैं क्या करता अगर एक तरफ वहाज का रिश्ता और एक तरफ फैसल कुरैशी के कैरेक्टर्स, वहाज का नहीं, एक तरफ हैदर और एक तरफ हमजा, अगर इन दो के रिश्ते तो ऑन पेपर और वैसे भी अगर देखा जाए तो हैदर इज अ सुपीरियर रिश्ता, राइट? बीइंग नॉट बीइंग बट रिश्ता इन टर्म्स ऑफ रिश्ता, तो हैदर का रिश्ता सुपीरियर है ऑब्वियसली हर तरह से. तो मैं हैदर के साथ क्यों ना शादी करना चाहती अगर मैं दिलनशीन होती. बट फिर मैंने कहा कि दैट्स व्हाट लव इज, राइट? जो पहला प्यार होता है. और ये आप उम्रों से डिसएग्री कर लें, बट जो कैरेक्टर्स हैं वो तो अपनी टीनेज है ना, लेट टीन. जो हिबा का नहीं, हाँ नहीं, हर बात में थोड़ी उम्र. हाँ, बट कैरेक्टर की उम्र क्या है? ये 20 साल होगी दिलनशी की उम्र, 20-21 साल होगी, इतनी होगी ना. जो उन्होंने कहा 19-20 साल, उन्होंने कहा 15 साल का डिफरेंस है. तो फैसल कुरैशी साहब का जो कैरेक्टर है तो उसकी 35-36 साल दिखाई हुई होगी ड्रामे में उम्र. और बहाज की उम्र कितनी होगी? 22-23 साल होगी, इतनी उम्र होगी मेरे ख्याल में. वो भी पढ़ रहा है यूके में. सो जो 22-23 साल वाला जो एज ब्रैकेट है ना, वो होता ही ऐसा है उसमें. हाँ, ऐसा लगता है कि यार कि अच्छा मैं जान दे दूंगा. और उसी वजह से उसके पेरेंट्स भी उसको यही बात कह रहे हैं कि ये तुम्हारी इन्फैटुएशन है, ये अट्रैक्शन है, आर्जी है, ये उतर जाएगी, उतर जाएगी. वरना मुझे एक सेकंड को ये भी बड़ी ऑड बात लग रही थी कि एक जो उसके पेरेंट्स हैं वो उसकी हर बात मानने, हर जिद पूरी की है, तो इसको मानने में क्या बुराई है? जब उनका बेटा इतना विजिबली डिस्ट्रॉट लग रहा है, उनको बिल्कुल पागल सा लग रहा है, तो वो मान क्यों नहीं रहे? तो वो समझ आती है इसलिए क्योंकि उनको भी ये लगता है कि यार ये अभी छोटा बच्चा है, 22-23 साल का लड़का है, और इसको कोई लड़की पसंद, पहली बार ही उसको को पसंद आ गई है, तो इसका ये मतलब थोड़ी कि हम उसका रिश्ता करा देंगे. वो बात मैंने सोची, इसलिए मुझे ये आया. आई होप दैट आई एम एबल टू. नो, यू आर राइट. मे बी इस उम्र पे, ऑल्दो हम भी कभी थे जवान और हम भी कभी थे 21-22 साल. आपने शादी कर ली ना, आपकी शादी माशाल्लाह हो गई ना, जिनसे प्यार हुआ आपको, आमना जी. मगर ये नहीं मैंने कहा कि मुझे मर जाऊंगी, मतलब हो जो गई, आपको मौका ही नहीं मिला. अंकल आंटी ने बात ही मान ली आप लोगों की, तो दोनों तरफ से जब हो गया सब कुछ सेटिंग, तो फिर एक सेकंड के लिए सोचे ना, अगर ना होती उस वक्त तो फिर क्या होता. प्रोमोज में उन्होंने दिखाया थप्पड़ मारते हुए, एक्चुअल ड्रामे में उन्होंने थप्पड़ मारते हुए नहीं दिखाया. जी जी. लेकिन उसको पढ़ तो गया, जरूरत ही नहीं थी. तो नहीं जरूरत थी गाइस, नहीं. कोई कोई गुलदान वहां पे पड़ा हो सकता था, वो गुलदान फेंक देते, कोई ग्लास तोड़ देते गुस्से का इजहार करने के लिए, कोई भी चीज हो सकती थी वहां पे. जरूरी नहीं था कि वो अपना गुस्सा एक्सप्रेस करने के लिए थप्पड़ मारते, अनकॉल्ड फॉर थप्पड़ मारते, अनकॉल्ड फॉर, वेरी अनफॉर्चुनेट. ऑल्दो आई कुड अंडरस्टैंड हिज एंड हिज मदर्स फ्रस्ट्रेशन, आई कुड टू. वो जो एक सीन था उसमें सबा हमीद और कामरान जिलानी के जो एक्सप्रेशन थे उनके कैरेक्टर्स के, और जो उनका फ्रस्ट्रेशन और एम्बैरेसमेंट और ह्यूमिलिएशन थी, इट वाज सो वेल डन. 100% अंडरस्टैंडेबल.
Understandable. मतलब my heart was going out to them. Absolutely. But वो थप्पड़ जो था ना वो यार दूसरा वो normalizing बिल्कुल दूसरा उसकी जो सहेली आई है उसने एक लफ्ज नहीं मुंह से फूटा और नथिंग ना बड़ी गुन्नी निकली बड़ी वैसे वो जलील करके बेइज्जत करके उसके माँ बाप उसको उसकी दोस्त को बेस्ट फ्रेंड को चले गए उसने एक लफ्ज नहीं कहा मुझे ऑड लगी वो बात बड़ी वो गुन्नी निकली कि भाई उसने तो चून ही निकाली अपने फेक लुबटॉन पहन के वो घर में फिरती रही थी लेकिन वो उसने चून ही निकाली अच्छा दोबारा फैसल कुरैशी साहब यार आई थिंक जिस हिसाब से उन्होंने ये हैदर का जो कैरेक्टर डॉन ऑन किया मुझे यही पिक्चर मैं वो देख रहा था सैफ सरदार सैफ से हैदर और जिस तरह से उनकी पहली एपिसोड में और अभी कंसिस्टेंटली हम देख रहे हैं ऑब्वियसली शूट तो अलग अलग होता है बट उनके कैरेक्टर में एक कंसिस्टेंसी नजर आ रही है क्योंकि अपन तीन किस्तें देखी है ना हमने क्या मजे की परफॉर्मेंस है उनकी यार मजा आता है खुशी होती है उनको देख के स्क्रीन के ऊपर मैं जब उनकी परफॉर्मेंस देखता हूँ मैं बहुत एंजॉय करता हूँ उनकी परफॉर्मेंस Absolutely, absolutely. I have a lot of respect for Faisal Qureshi. He's a veteran. He knows how to handle a scene. Unko apna character sambhalna aata hai. And I think wo apna pura 100% dete hain apne characters ko. Wo sarsari kaam nahi karte. That scene between the mother and son was so cute and so sweet. So cute. And main ek baar us waqt mujhe aamna ek thought aaya. Maine kaha yaar ye maa ka rishta kitna pyara hota hai ki wo keh rahi hai ki unko itna concern hai ki unke bete ki shaadi jo wo keh rahi hai main chahti hu ki tum bhool jao maa ko. छोटी सी चीज और कहना चाहूंगी कि सेकंड एपिसोड में जो वो माँ कहती है या कौन कहता है कि आपकी बहन मेरे बेटे के साथ अफेयर चला रही है तो नहीं जी बहन अफेयर नहीं चला रही आपका बेटा इस लड़की के साथ भी अफेयर उतना ही चला रहा है जितनी ये लड़की चला रही है मुझे एक बात समझाएं प्लीज ये जो अफेयर जिस कॉन्टेक्ट जिस वजह से प्रॉब्लम इस ड्रामे का नाम भी अफेयर था तो अफेयर चलाना ये होता है या अफेयर चलाना ये होता है कि जब कोई किसी और रिलेशनशिप में किसी पे चीट करे और अफेयर चलाए वो अफेयर नहीं नहीं ऑफ कोर्स नॉट इवन व्हेन यू आर डेटिंग समबडी दैट्स आल्सो एन अफेयर So, I mean, I think in the West, the connotation on affair is very sexual. Like when you're sleeping with somebody, it's an affair. And when you're actually cheating on somebody, that's when it's an affair, right? No? No, I don't think that's an extramarital affair. I thought it was just an affair. Mera nahi khayal. I think when two people are in a relationship, that's an affair. Okay. I don't know, I may be wrong, but I've never been in one, so I don't know. Aapko bhi pata nahi. Main to pata nahi hai, iska matlab kya hota hai. आप क्यों रहते साहब की लव मैरिज हुई थी ठीक है जी तो शादी से पहले फिर आपका और उनका अफेयर ही था ना फिर जो इस डेफिनेशन पे आप कह रही है फिर आप ये क्यों कह रही है यू नेवर हैड एन अफेयर सो यू वुडंट नो फस गया no it was not an affair it was not how affair. Come at all at you all. Guys were dating weren't you no not at all बस वो आपको पसंद आई आप और फिर उन्होंने रिश्ता भेज दिया आपका नहीं हसन आपको पूरी स्टोरी पता है आप कितनी घटिया बातें कर रहे हैं थोड़ा सा आपको पूरी स्टोरी पता है अच्छा किसी दिन आमना से वो स्टोरी सुनेंगे आज नहीं मैं आमना को तंग करता वो और इन पर्सन करने वाली वो कॉन्वर्सेशन है ज़ूम के ऊपर मजा नहीं आएगा ठीक है नहीं जी हमारी हमारा कोई अफेयर नहीं था हमारी सारी मुलाकातें हमारी मम्मी के बाद हुई थी ऐसा भी चलो ठीक है नहीं बैक टू फतूर आप फतूर ना फैलाएं आप मेरी जिंदगी में फतूर ना फैलाएं हसन नहीं दूसरी चीज है हसन मुझे फिर टेक्निकल फ्लॉ था आखिरी सेकंड थर्ड एपिसोड के एंड पे कि यार सारा बहस चल रही है अम्मा अब्बा डैडी सब परेशान है कि हमारा हमजा गया कहाँ ट्रैकर वालों ने गाड़ी बताई और गाड़ी की लाइटें भी ऑन और गाड़ी मिली कहाँ पे गाड़ी मिली कहाँ पे क्योंकि सिराज भाई का ड्रामा है गाड़ी कहाँ पे मिली साइलेंट समुंदर पे गाड़ी खड़ी हुई है और लाइटें जली हुई हैं और नहीं लाइटें बंद थी गाड़ी की दरवाजे खुले नहीं जी हेडलाइट जली अच्छा मैंने नोट किया ठीक है मैं दोबारा हेडलाइट जली हुई है दरवाजा खुला हुआ है हर चीज ब्ला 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 सारा कह रहे हैं बताओ हमारा बच्चा कहाँ है बताओ तुम्हें पता होगा तुम्हें फोन किया होगा कोई मुंह से ये नहीं फूट रहा कि सुबह मेरी आखिरी बात उसकी हुई है उसके बाद अम्मा ने फोन बंद किया है शायद उसने फोन किया हो मुझे लेट मी चेक माई फोन नोबडी इज कंसर्न्ड विद दैट आई मीन इट वाज सो वियर्ड मैं सोच रही हूँ कि यार फोन निकालो शायद उसने फोन किया हो इस लड़की को फोन निकालो शायद उसने फोन किया हो
किया होगा जरूर कि वो गया कहाँ, कि कोई नहीं है आपके अंदर अंकल आंटी से ज्यादा ममता है, मतलब है कि आपने सोच लिया कि कैसे उसको ममता है या ज्यादा अकल है, मतलब ममता तो भी कहूंगी मैं. Anyway, enough of अच्छा, जल्दी से आप छलावा के बारे में बता दें कि कैसा था. छलावा मैं थोड़ी बोर हुई इस दफा की एपिसोड में, क्योंकि अब ये कि इट्स ऑल ओवर द प्लेस एंड हुआ यही है कि जो मुझे समझ आई है कि अब जो हमारे भाई थे सरोज भाई वो अपना बड़ा सा मुंह खोलते हैं ना जैसे डीमन, तो उनके अंदर कुछ सुपरनैचुरल सी हवाएं अच्छा, उनके अंदर चली जाती हैं. सरोज भाई के अंदर भी चली जाती हैं. हाँ जी, तो ये बताता ये हरब जो है ना, हरब का जो छलावा पार्ट है वो ये बताता है कि जो डॉक्टर हमदानी है उन्होंने एक और छलावा अपना छोड़ दिया, उन्होंने छलावा जो कि अब छोड़ दिया है, तो वो छलावा छोड़ दिया उन्होंने जो सरोज में चला गया है. अच्छा, जो हमारी बहन सवेरा है वो अब कहती है कि मैंने तो छलावे से सरनाज से शादी करनी है, तो वो कहता है हमारी शादी नहीं हो सकती, तो वो कहती है तो हारिब से, तो कहता है हाँ फिर तुम्हें पता है बहुत ताकतवर हो जाओगी तुम शादी के बाद, तो इसलिए तुम्हारी माँ चाहती है कि 21वीं बर्थडे. मुझे समझ नहीं आई बात वैसे, हाउ विल शी बिकम मोर पावरफुल आफ्टर गेटिंग मैरिड, ये प्लीज एक्सप्लेन करें आप मुझे. क्या एक्सप्लेन करूँ आपको कि व्हाई वुड अ वुमन गर्ल गेट मोर पावरफुल आफ्टर शी इज मैरिड. व्हाट डू यू मीन यार, दैट्स व्हाट शी सेज. So why do you want me to? It's quite self-explanatory. क्या चाहती हैं आप में? No, how? उसमें कौन सी पावर आ जाएगी? हार्मोनल पावर आ जाएगी? नहीं, वो जब जब दो जिस्म एक जान बन जाते हैं ना, तो फिर पावर्स ट्रांसफर हो जाती हैं. आपको मतलब है कि इससे ज्यादा खुले मुंह के साथ मैं नहीं कह सकता, समझने वाले से. अच्छा ठीक है, तो आपका मतलब है कि वो मल्टीप्लाई हो जाएंगे इनकी जी जी obviously. जब वो जी, तो बस फिर वो यही हो रहा है, तो वो शादी करने की कोशिश कर रही है, वो चाहती है कि वो उससे शादी कर ले सरनाश से, और वो उससे ये कहा कि अगर मैं हारिब से शादी कर लूंगी तो तुम हमेशा मेरे साथ रहोगे, तो उसने कहा हाँ, तो उसने कहा बस मैं यही सुनना चाहती थी. तो शी नाउ वांट्स टू गेट मैरिड टू द छलावा. एंड इसके अलावा कुछ नहीं हुआ, प्रोफेसर रमदानी ने बंदा रिलीज कर दिया, सरोज के अंदर एक और छलावा चला गया है, और नूर खान जो थी मुझे समझ नहीं आई कि उनकी वाकई, अगेन आई एम रिपीटिंग माय सेल्फ बट आई डोंट अंडरस्टैंड कि वो इतनी डेड पैन क्यों है. चलो फिर जान दो फिर अगली, बहुत ही इनकी अगली इस करो फिर आगे आगे चलिए. अच्छा जी, फरियाद नहीं देखा तुम इस बार? देखे होना है? नहीं देखा तो फिर आप इस रिव्यू के बाद आज इतवार को रात को सोने से पहले देख के सोएंगे, मुझे आप पे पूरी उम्मीद. बस आपको ऑब्सेशन है एक फरियाद के साथ, मुझे नहीं पता क्या. एनीवे, अगर नहीं देखा तो लेट्स मूव ऑन, टाइम हमारे पास कम है. लेट्स टॉक अबाउट मुश्क. मुश्क के बारे में आया है लॉट. अच्छा, कैन आई फर्स्ट से एक बात, क्योंकि मैंने जब ये एपिसोड देखा तो मुझे इसमें एक चीज हजम नहीं हुई, वो थी जो हमारी जो ताई थी, क्या नाम था ताई का? जुलेखा ताई का जिस तरह से अंजाम दिखाया गया और जो वो हमें नजर भी नहीं आई, तो मेरे दिल में ये एक अजीब सी एक कंफ्यूजन पैदा हुई. मैंने कहा यार, द टीम दैट आई नो, इमरान अशरफ द राइटर, एहसन तारिक द डायरेक्टर, जिस तरह से मुश्क लेके चल रहे हैं, ये बड़ी अजीब सी बात है कि जुलेखा का इस तरह का अंजाम हुआ है और हमें सही तरह से इस पे क्लोजर मुझे लगा नहीं मिला, और मुझे लगा कि इस तरह का कंक्लूजन जुलेखा का होना भी नहीं चाहिए था, इसका कुछ और होना चाहिए था. तो मैंने किया इमरान अशरफ को फोन, मैंने कहा भाईजन ये आपने क्या किया है, ये मुझे समझ नहीं आया कि ये जुलेखा का ये क्या हुआ है. तो उन्होंने कहा कि जैसे उन्होंने मेरे इंटरव्यू में ये बात रिवील की थी कि मुश्क के कुछ सीन्स थे जो अनफॉर्चुनेटली ड्यू टू कोविड वो लोग शूट नहीं कर सके, सो देर आर 4 to 5 वेरी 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 एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट सीन्स दैट वर इन दिस एपिसोड दैट दे अनफॉर्चुनेटली कुड नॉट शूट ड्यू टू कोविड. और ये जो हमने इस एपिसोड में बहुत सारे सीन्स देखे, ये भी सीन्स शूट हुए थे विद इन द स्पैन ऑफ 4-5 days, और वो भी बड़ी मुश्किलों के साथ एक्टर्स को डेट्स और वो सारा कुछ करके. तो मैंने कहा यार ये तो बड़ी अजीब बात है, इसके फिर क्या इसका क्या सोल्यूशन, क्या आपने असल में जुलेखा का अंजाम सोचा क्या था, क्या होना था? तो उन्होंने बोला कि मुश्क जब खत्म हो जाएगा तो इमरान वो जो 5 scenes जो उन्होंने लिखे हुए थे वो शेयर करेंगे कि उन्होंने क्या अंजाम उसका लिखा हुआ था, क्या था, अपने इंस्टाग्राम पे या कहीं पे भी प्रॉब्ली किसी इंटरव्यू में
ही विल एक्चुअली रिवील के होना असल में क्या होना था और वो क्या नहीं कर सके. तो वो मैं जैसे मैं प्रेम गली के बारे में भी उस दिन आपसे बात कर रहा था, ये एक बिटर रियलिटी है. इट्स अ पेंडेमिक, इसने पूरी दुनिया में हर चीज को जिस तरह से इफेक्ट किया, तो हमारे ड्रामे भी उससे बच नहीं सके. इट इज अनफॉर्चुनेट कि वो इस हद तक मुश्किल स्टोरी इफेक्ट हुई है कि 4-5 बड़े सीन्स वो लोग शूट प्रॉपरली नहीं कर पाए, जिसकी वजह से जुलेखा का जो पूरा कैरेक्टर जिस तरह से कंक्लूड हुआ वो उस तरह से नहीं कंक्लूड हुआ जिस तरह से वो चाह रहे थे. अच्छा, I'm sorry, I don't buy it. Sure. मतलब what do you mean? I don't buy this explanation. He says he will share the scenes when the drama ends. If he doesn't share the scenes, I hope so. If he doesn't share the scenes, then you can say that you don't buy it. Matlab, what do you mean? Do you think he's lying? And why would he lie? No, I'm not saying he's lying. I feel that dekhe nahi, main Hasan aapko pehle bhi kaha tha that are we going to keep COVID as a reason for mediocrity now? No, but in this case, I asked him na. You asked him, and of course, it's a very good excuse for everybody ke COVID hai. Magar mujhe aisa laga jaise ki Zulekha was just written out very, very callously. I don't think that the ending was did justice to her character or her track at all. दूसरी जगह तरफ आप देखें किस तरह गुड्डी को अब ग्लोरिफाई किया जा रहा है कि नाउ शी इज डूइंग एवरी पॉसिबल थिंग टू रिडीम हरसेल्फ. अब गुड्डी को कैरेक्टर आप देखें कहाँ से वो शुरू हुआ था, अब शी इज इन लव, राइट? शी इज इन लव और वो अपनी हर गलती को अब सीधा कर रही है. मतलब जुलेखा को वो बचाने की कोशिश करती है, ताला वो खुलवाती है, आदम को वो फोन करती है, डॉक्टर राणा को नहीं डायरेक्टली फोन करती, ऑल्दो शी has his number and is in touch with. नहीं, वो आदम को फोन करती है कि वो उसको बचाए, वो भी करती है हर चीज, मतलब वो समेट रही है, and she's like completely glorified. आपने जुलेखा की बात की, मैं शायद जिक्र भी ना करती, but I felt that she was really badly written out of it. No, I felt she was so badly written out of it, and it did not make any sense to me, which is why I reached out to the writer and asked him. अच्छा, a lot of things in this. And also, एक second जो आपने उसकी बात की गुड्डी की बात हम पहले कर चुके हैं, इसको address कर चुके हैं, और मैं दोबारा ये बात add करना चाहूँगा कि क्या गुड्डी ने ऐसा कोई कदम उठाया था या ऐसा उसका कोई action था जो unpardonable था? और आपने मतलब पिछली बार हम दुल्हन की बात कर रहे थे तो आप कह रही थी, मैंने आपकी बात से अग्री कर लिया था, मैंने आई अग्रीड विद यू. हां, तो फिर कि उसको नहीं पता था कि वो कोठे पे पहुंचेगी, देन व्हाई इज इट सो ऑड कि गुड्डी अगर रिडीम हो रही है तो आप कह रही है ना कि गुड्डी no. कि इस हां मैं कह रही हूं ग्लोरीफाई हो रही है कि अब सडनली उसमें कोई खराबी नहीं रही. नहीं, एक फितरत होती है इंसान की, उन्होंने इस एपिसोड में गुड्डी की फितरत बदल दी है. ठीक है, एक बंदा, एक इंसान होता है, उसको एक बचपन से झूठ बोलने की आदत है, तो वो ओवरनाइट मोहब्बत करने की वजह से झूठ बोलना बंद नहीं कर देगा. बट सडनली वो एक सती सावित्री, एक परी बन गई है, वो गुड्डी से परी बन गई है बिल्कुल. अच्छा, बहुत सी चीजें इस एपिसोड में मुझे बिलीवेबल नहीं लगी. पहली बात तो ये है कि आप देखिए, इतना इंपॉर्टेंट सीन था जब छोटा मलिक जो है वो अपने बाप के साथ बैठता है और कहता है कि अगर इस तरह कोई धोखा दे, बिट्रे करे, तो उसके साथ क्या हशर करना चाहिए. तो आपने एक तो दिल पे नहीं लेनी बात और ऊपर रिएक्ट नहीं करना, मैं इसका हल करूंगा. तो दादाजी कहते हैं ठीक है. आप ये बताएं रिकॉर्डिंग्स कहाँ से आई छोटे मलिक के पास, ये इतनी इंपॉर्टेंट. मुझे ये लगा कि उसके पास उसका फोन है जुलेखा का, कि जुलेखा ने रिकॉर्ड की हुई थी रिकॉर्डिंग्स, और मेरे ख्याल में उसके पास मुझे ये लगा. व्हाई वुड जुलेखा रिकॉर्ड हर रिकॉर्डिंग्स? बिकॉज़ शी डजंट ट्रस्ट द डॉक्टर एंड शी वांटेड टू कीप समथिंग अगेंस्ट हिम विद हर. और जो आपने बात की, एक सेकंड, आपने कहा कि गुड्डी ने डॉक्टर राणा को फोन नहीं किया, तो गुड्डी ने प्रॉब्ली डॉक्टर राणा को शायद इसलिए नहीं फोन किया बिकॉज़ गुड्डी नोस दैट डॉक्टर राणा विल नॉट ट्रस्ट हर. वो डॉक्टर राणा को ऑलरेडी इतना चकमा दे चुकी है, तो डॉक्टर राणा शायद कहता है ये गुड्डी की कोई और गेम है. मुझे ऐसा सोच आई अभी आपकी बात से. एनीवे, तो बेहतर आपको क्या नाम लगता है, सुपर एडम या कैप्टन एडम? कैप्टन एडम अच्छा ज्यादा. कैप्टन एडम गोज विद द पर्सनालिटी, लो लेवल पे पहुंची है ना कैप्टन एडम. तो कैप्टन एडम टू द रेस्क्यू, इज इट अ प्लेन, इज इट अ फ्लाइट, क्या क्या कहते हैं, इज इट व्हाट, नो इट्स कैप्टन एडम. तो कैप्टन एडम जो है वो टू द रेस्क्यू पहुंच जाते हैं. अच्छा, दूसरा मुझे मुकद्दर खान का कैरेक्टर बिल्कुल समझ नहीं आ रहा, जिस तरह वो अब इवॉल्व हो रहा है. सडनली उनको भी उन्होंने बिल्कुल शुरू में डिमोनाइज किया. आई मीन पहला सीन मुकद्दर खान का होता है कि वो एक बंदे को गोली मार देता है पेट में जस्ट फॉर इनसबॉर्डिनेशन. अब वो मुकद्दर खान जो है वो इतना ह्यूमन हो गया है कि उसको अपनी बेटी से भी सडनली सर्ज ऑफ मोहब्बत हो गई है कि शायद मैंने इसका बचपन छीन लिया. बेटी रो रही है कि मेरे साथ कोई खेल नहीं रहा, कि तू बड़ी हो गई है. उसकी आंखों में भी आंसू है कि शायद मैंने इसका बचपन छीन लिया है. आई मीन कम्प्लीटली जैसे उन्होंने ह्यूमनाइज किया है गुड्डी को,
एग्जैक्टली वैसे उन्होंने ह्यूमनाइज कर दिया है मुकद्दर खान. आप बिल्कुल सही कह रही हैं, आप बिल्कुल सही कह रही हैं. मुकद्दर खान का मुझे नहीं समझ आई ये जो एवोल्यूशन हुई है, मतलब सडन कॉन्शियस उसकी इज अनरियल. नहीं और वो जो मतलब वो पूरा पूरी उन्होंने बैक स्टोरी भी दिखाई है कि किस तरह मुकद्दर खान गॉट कन्विंस के उसने अपनी बेटी की शादी करनी है. जैसे मैं पिछले एपिसोड में कह रहा था, मैंने जिस हिसाब से मुकद्दर खान को प्रसीव किया है, मुझे नहीं लगता कि मुकद्दर खान इतना कोई गलेबल है कि वो किसी भी पीर की बात पे इतनी जल्दी से मान जाए. But then you also said के लोग होते हैं वो पीरों की बातों पे. But मैं मुकद्दर मुकद्दर खान ऐसा कैरेक्टर मुझे नहीं लगता कि जो इतनी आसानी से वो पूरा पूरा फिर मदर इंडिया और धरती मेरी माँ वाला जो सीक्वेंस था कि मैं अपनी माँ से जुदाई नहीं कर सकता इसलिए मैंने अपनी बेटी की. I mean it was really it was not believable at all. I felt this was Hasan a weak episode. पब्लिक को तो इमरान से एक्सेस नहीं है ना, तो इसीलिए हमने कन्वे कर दिया ना. नहीं लेकिन पब्लिक को तो नहीं है, देखने वाले को तो सिर्फ वही नजर आ रहा है जो स्क्रीन पे दो डायमेंशनल नजर आ रहा है. नजर ये आ रहा है कि जुलेखा हैज बीन ended or written out very very abruptly. That's it. That is the reality. अब उसका reason क्या है, बेशक वो COVID है या वो बीमार हो गई या उनकी टांग टूट गई, whatever. The reality is that she was abruptly ended in this episode. So I mean, ठीक है, benefit of the doubt दे दे. चलो let's see जब वो मुझ खत्म होता है और इमरान सीन शेयर करते हैं या नहीं करते, और अगर करते हैं तो उसमें एक्चुअली उन्होंने जुलेखा का क्या सोचा था, अंजाम क्या था. एक और फ्लॉ मैं आपको बताऊं. जी प्लीज. जो सीढ़ियों पे छोटी सी एक छोटे मलिक की और गुड्डी की इंटरेक्शन होती हाँ है जी. ओ, छोटा मलिक अपने तरफ से तो आग लगा के आया है जुलेखा को. उसके अच्छा वो आग बाय द वे कमरे में लगी हुई है, बाहर कोई धुआं नहीं आ रहा, कोई पैनिक नहीं हो रही, कोई आग फैल नहीं रही. इट वॉज ऑल्सो अगेन अ वेरी वीक सीन. वो गोल दायरा बनाया था ना, उन्होंने गोल दायरा बना था कुर्सी के गिर्द यार. सर गोल दायरा और गुड्डी को वही तो हुआ ना कि उसको स्मेल आई जलने की, उसने कहा जलने की स्मेल. नहीं लेकिन नथिंग कॉट फायर, बल्कि वो बड़ा ही कमजोर गोल दायरा था वो. मैं अगर सवाल उठाऊंगा तो वो ये उठाऊंगा कि चाची ताई भागी कैसे इसमें से, आग के दायरे में ताई भागी कैसे. एग्जैक्टली. नहीं वो जो सीढ़ियों पे बात कर रहे होते हैं वो कहता है कि मैं अब तलाक दूंगा जुलेखा को और हमारा दो दिन के बाद निकाह है. पहली बात तो ये कि छोटे मलक जैसे बंदे को अपनी पहली बीवी को तलाक देने की जरूरत ही नहीं होती दूसरी शादी करने के लिए. दूसरी चीज ये कि तू तो मार के उसको आया है, करके आया है, तलाक थोड़ी देगा, तू तो कत्ल कर रहा है उसको. इट वाज नॉट रियल. आई मीन द कैरेक्टर्स कंप्लीटली वर लाइक आउट ऑफ कैरेक्टर. ठीक हो गया. आई फेल्ट ऑल ऑफ देम. ठीक हो गया. मूविंग ऑन. ठीक है. मूविंग ऑन टू जी रक्से बिस्मिल. जी बताएं जी रक्से बिस्मिल के बारे में क्या कहना चाहेंगे आप. मूसा पकड़ के ले गए उसको और उसने कहा कि जी चलो जी निकाह डायरेक्ट. हाँ जी निकाह डायरेक्ट तो एंड पे होता है, जो कि बहुत ही स्टॉकर बिहेवियर था मूसा का, कि एक लड़की जो है वो नहीं अभी तक तुमसे हामी भर रही, तुमने उसको पूछा मुझसे शादी करोगी, वो पॉइंट ब्लैंक कहती है नहीं. जस्ट बिकॉज शी इज नॉट इंटरेस्टेड इन समबडी एल्स डजंट मीन बडी दैट शी वांट्स टू मैरी यू. तो ये तो बहुत ही हरासमेंट बॉर्डरलाइन स्टॉकर बिहेवियर था मूसा का. So, उससे मूसा की अपील थोड़ी कम होती है पहली बार. That's the end of the episode. मुझे लगा and I promise you Hasan I'm not in a bad mood. मुझे नहीं नींद आ रही और मैं नहीं negative mood में हूँ इस वक्त, मगर मुझे ये एपिसोड रक्से बिस्मिल की थोड़ी फ्लैट लगी. Okay. I felt that इसमें बहुत से सीन थे जिनमें बहुत पोटेंशियल था पावरफुल होने का. फॉर एग्जाम्पल 2.5 लाख ईसा से बाप से कहलवा के एक मुलाकात के लिए, you know? That was a very powerful scene, but उसका कोई पंच नहीं बना उसका. दूसरी चीज जब वो जाता है ससुराल से तारा जिस तरह उसको मिलने आती है, I mean that should have been, there should have been more ebb and flow in that scene. उसमें नहीं था, वो भी फ्लैट था. मैं खुदाई के साथ मुझे ऊंग लग गई बीच में एपिसोड देखते हुए. फिर मैंने रिवाइंड करके दोबारा देखा और I found it a bit dull. The end of course was a धमाका, but मूसा क्या इतना delusional है. और अगेन मैं आपसे फिर वही सवाल है कि कई ऐसे ड्रामे हैं जिसमें हम जुनूनी इश्क देखते हैं, तो क्या आप किसी ऐसे बंदे को जानते हैं जिसको ऐसे जुनूनी इश्क है? मूसा तो 21-22 साल का नहीं. मुझे मूसा का जो उसका जो उसकी जो मोहब्बत थी टुवर्ड्स ज़ोहरा, मुझे शुरू में ही लगा कि वो मोहब्बत इसलिए थी बिकॉज़ ज़ोहरा
एक पॉइंट पे वो अपनी माँ से कहता है कि मुझे एक ऐसी लड़की से शादी करनी है जिसके हाथ भी किसी ने ना दिखे हों, हाथ भी और वो उस पहली बार जब जोरा से मिलता है तो जोरा के हाथ नहीं नजर आ रहे होते, तो ऑब्वियसली उसकी समझ आती है। अब मुझे मूसा का जो मोहब्बत है ना टुवर्ड जोरा, वो समझ नहीं आता जो वो जिस लेवल पे चला गया कि अब क्या बात है, अब क्या क्या ऐसी खूबी है उसने देखी है जोरा के अंदर कि जो आप भी कह रही हैं कि वो इतना वो ऑब्सेसिव हो गया कि वो उसको एक्चुअली स्टॉकर बन के उठा के ले गया जबरदस्ती निकाह करने, मतलब ऐसी क्या क्या वजह है, क्या बात है, क्या है चीज आपके दिमाग में है कोई इसका इसका पॉइंट ऑफ व्यू इसके ऊपर? नहीं, मेरे ख्याल है एक तो उसकी गैरत और उसकी ईगो थोड़ी हर्ट हुई है इस बात से कि तुम क्या जात समात देख के इश्क करोगे, ये इश्क नहीं है, ये तो ट्रांजैक्शन है। तो वो अब अपने आप को साबित कर रहा है कि नहीं मुझे इश्क ही है इसके साथ। और मगर अगेन इट्स आउट ऑफ कैरेक्टर, जो पहली एपिसोड में जो सकीना का अशर करता है कि मोहब्बत और खानदान से बाहर और सैयद घराने से बाहर शादी ये वो हर चीज, तो वो तो आप ही ने तो कहा था कि भाई मूसा तो गॉन, मूसा तो गया, आपको क्या लगता है कि मूसा और अभी शादी कर पाएगा जोरा से? होगी शादी या नहीं होगी? नहीं होगी ना, तो इवेंचुअली शादी होगी तो नहीं उसकी, कि वो जो उसने जो हम कह रहे हैं कि हरासमेंट या स्टॉकर बिहेवियर उसका, मगर वो कर तो रहा है ना स्टॉक उसको, उसको लगता है कि वो उसे प्यार करती है, बिकॉज वो जो कॉन्वर्सेशन उसकी हुई है जिसमें वो लड़की उसको कहती है कि तुम जब भी आते हो और मुझसे कोई सवाल पूछते हो मैं घंटों तुम्हारे बारे में सोचती रहती हूँ, सो देयर इज अ क्लियर, सो देयर इज अ क्लियर इंडिकेशन। उसको भी कोई पूछे कि काकी तूने अन्ना से टाइम लिया है कि इसको क्लोजर करो, खत्म करो इस सिचुएशन को, तुम तो वो तो उसको और हवा दे, वो नहीं खत्म कर, तो फिर हाउ इज दिस स्टॉकर बिहेवियर? आई डोंट थिंक इट्स स्टॉकर बिहेवियर ऑनेस्टली। मैं निकाह के लिए लेके जाना है वो ठीक है, वो कर जबरदस्ती कर तो नहीं पाएगा ना, वो अगर हो जाए निकाह तो मैं बोलूँ हाँ ठीक है, बट अभी तक निकाह हुआ नहीं है। दूसरी बात यह कि वो लड़की उसको कभी भी ये नहीं कहती कि ओके डूड लिसन, साफ अल्फाज में वो हमेशा घुमा फिरा के बात यही होती रहती है, वो कहती है कि अच्छा तुम मेरे से सवाल पूछ के चले जाते हो, मैं घंटों तुम्हारे बारे में सोचती रहती हूँ, तुम क्यों आते, मतलब वो ऐसे नहीं उसको आउटराइटली रिफ्यूज करके नहीं कह रही कि यार जाओ, तो इसलिए वो भी ले रहा है, तो मेरे ख्याल में वो हरासमेंट उस तरह से नहीं है शायद। मुझे थोड़ा ओवर लगा ठीक है। Can I just say that Sarah Khan is so beautiful? And I was thinking that Miral or his character, she's put in so much effort to look different also. So much effort to look different. And that entire, like, I mean, usko dekh ke lagta hai why she's such an enigma, you know, for a man. Ke kyun wo usse attract ho raha hai, and I think she's played the role so well. Aur Furqan Qureshi ke character ki humne ab entry dekhi hai. Haan. Malak. Aur jo, achha. पूल में वैसे गन मचाने की जरूरत नहीं थी जोरा को, लेकिन वो अच्छा था, इसलिए हमें अभी ये लगता है कि मूसा और जोरा का निकाह होगा भी नहीं। अच्छा आमना, पिछली बार आपने एक बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट रेज किया था, तो मैंने जो हाशिम नदीम साहब राइटर हैं उनसे मैंने बात की, उन्होंने वो जो माँ वाला जी उन्होंने आपकी बात की ताईद की, और उन्होंने बोला कि एक्चुअली जो वर्ड उस वक्त इस्तेमाल उन्होंने जो लिखा था वो था कि क्या वो मेरे से भी ज्यादा प्यारी है, जैसे होता है ना मेरे से भी ज्यादा प्यारी है यार तुम्हें वो मेरे से भी ज्यादा, तो वो ही था, बट निदा मुमताज साहबा ने उसको आई थिंक इम्प्रोवाइज करके सोनी कर दिया, तो मैं आप पंजाबी हैं तो हमें ये बात समझ आ गई कि यार सोनी इज आउट ऑफ इट्स अ मिसफिट, इट्स नॉट करेक्ट, तो वो बेसिकली कॉन्वर्सेशन ये थी कि माँ ये उसको कहना, हाशिम भाई ने मुझे बताया कि वो काफी डिसप्लीज भी थे इस पूरे चीज के बाद, और उन्होंने अपना डिसप्लेजर एक्सप्रेस भी किया towards the team, क्योंकि actually what he wanted to convey was that the mother is just concerned कि यार कि एक लड़की तुम्हें रात-रात इतनी मेरे से भी ज़्यादा प्यारी हो गई है, और जो मैं तुम्हारे अंदर एक affection create करना चाह रही हूँ काफी अरसे से, जैसे वो एक point पे माँ शुरू में कहती भी है कि यार कि आओ तेल लगा दूँ, तुम्हारा गुस्सा रहता है, तुम्हारा गर्म रहते हो हमेशा, तो गुस्सा कम कर दूँ, थोड़ा तुम्हें कूल डाउन कर दूं, तो जो मैं तुम्हारी माँ इतने सालों से नहीं कर सकी उसने इसको रातों रात में चेंज कर दिया, तो व्हाट इज दैट, तो आई थिंक वो लॉस्ट इन ट्रांसलेशन हो गया वो सारी चीज। एंड आई वुड लाइक टू थैंक हाशिम भाई फॉर क्लैरिफाइंग एंड फॉर एंडोर्सिंग आवर पॉइंट, बिकॉज या आई मीन हमने उसको भी कहा था कि इट सीम्स कि वो ये कहना चाह रही हैं कि इज शी मोर वैल्यूएबल देन योर मदर, बट वो अल्फाज की चुनाव गलत था, उन हाशिम भाई ने सही लिखा था उनका, निदा जी ने जो अच्छा दूसरी चीज उन्होंने ये भी क्लैरिफाई की जो हम डिस्कस कर रहे थे कि ये है क्या, ये कोई कोठा है, ये क्या है, ये एस्कॉर्ट्स हैं, उन्होंने कहा कि ये एस्कॉर्ट्स नहीं है, दिस इज बेसिकली सॉर्ट ऑफ ब्रिंगिंग जो कोठा कल्चर होता था एक जमाने में, ये वो है जो अन्ना जी थी वो अपने जमाने की एक बहुत बड़ी प्रकाशा थी, और उस
उस जो जो सिनेरियो होता था उसमें ऐसा नहीं था कि there was no prostitution involved, there was no sex trade happening. अच्छा, so अच्छा, these girls are just dancers, and इसीलिए शुरू के एपिसोड में एक पॉइंट में अन्ना जी कहती भी है ना, वो सिखा रही होती है क्लासिकल डांस और वो सारी चीजें, तो वो क्लासिकल डांस सीखना वो पुरानी रिवायत को बरकरार रखने का था. अब तो क्लासिकल डांस नहीं होता, वो आपकी डांस पार्टीज और वो होती है, तो वहां पे वो जाती है. बट देयर इज नो प्रोस्टिट्यूशन इन्वॉल्व. एंड जो बात पिछले एपिसोड में भी कैरेक्टर्स वापस में कर रहे होते हैं, अगर कोई चाहे तो वो निकाह करके उनको एज अ मिस्ट्रेस रख सकता है, बट वो भी निकाह करके. अच्छा, ऐसा नहीं है कि कोई वो अच्छा, जो एक रात की बात और वो सारी चीजें. ठीक हो, यही तो ये दो चीजों की क्लैरिटी मैंने कहा कि मैं आपको दे दूं हाशिम भाई के साथ अपनी कॉन्वर्सेशन. ठीक है, ठीक हो गया. ठीक है जी, फाइनली मूविंग ऑन टू द फाइनल टू एपिसोड्स ऑफ किसी पिटी मोहब्बत. फाइनली तो नहीं, फाइनली से पहले. हाँ जी, मतलब पहली सी मोहब्बत से पहले. हाँ जी, I thought that it was so inspirational, and किसी पिटी मोहम्मद को जैसे लिखा गया और जैसे उन्होंने कंक्लूड किया सामिया के कैरेक्टर को और ताशी के कैरेक्टर को और उस पूरे घर की रिलेशनशिप्स को, I thought it was so inspirational. It was so good to see progressive women characters on screen. इतना मुझे अच्छा लगा कि वो इस कंक्लूजन पे पहुंचती कि नहीं यार, एक मर्द की जरूरत मुझे अगर नहीं मिल रहा, कोशिश की है उसने, अगर उसको नहीं मिला एक ऐसा मर्द जो उसके साथ शाना बशाना चल सके, उसको सपोर्ट कर सके, उसको प्यार कर सके, तो इससे बेहतर है कि वो अपनी इज्जतदार तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारे. मैं देख रही थी कि जिस जहाँ जहाँ वो हरास हो रही है, और वो कहती थी ये समझ आती है इसको देख के कि लड़कियां घरों से बाहर नौकरी करने क्यों नहीं निकलती, कितनी हरासमेंट है बाहर. समझ आती है इसको देख के कि माँ बाप क्यों कहते हैं कि यार लड़कियां जवान हुई इनकी शादियां कर दो, कितनी हरासमेंट है बाहर. तो कितना मुश्किल है एक औरत के लिए अपना लाइवलीहुड या अपनी एजुकेशन या घर से बाहर कदम रखना, वो इतना खूबसूरती से लिखा गया है इस ड्रामे में और इतनी खूबसूरती से डायरेक्ट हुआ है. एंड आई मस्ट से रमशा डिड अ फाइन जॉब. आई वुड पर्सनली लाइक टू से टू रमशा कि प्लीज़ कैसा है नसीबा जैसे रोल्स आइंदा कोई भी मजबूरी हो मत करें, आप मत करें, बिकॉज आप कितने लोग लड़कियों को आपने इंस्पायर किया होगा सामिया के साथ. और सामिया परफेक्ट नहीं थी बेसिकली, वो एक बदतमीज लड़की भी है. और जहाँ वो एक बात कहती है कि शादी से ज़्यादा ज़रूरी होता है काम, मैं पर्सनली डिसएग्री करती हूँ इस चीज़ के साथ कि नहीं, ऐसी बात नहीं है. आपको अल्लाह करे कि शादी भी कामयाब हो और आपको काम भी करने का मौका मिले, और बैलेंस होना चाहिए लाइफ में. काम बहुत ज़रूरी है लेकिन शादी भी बहुत ज़रूरी है. तो ऐसी बात नहीं कि आप हर चीज़ से एग्री कर रहे हैं और बहुत उसको आइडियलाइज किया है या फरिश्ता बनाया हुआ है, बट यार स्ट्रॉन्ग औरत थी एंड अपने पाँव पर खड़ी हुई, और मतलब प्रिंसिपल्स उसके सही थे. आई रियली एंजॉयड इट. आपने सारी बातें सही की, मैं सिर्फ इसमें ऐड करना चाहूंगा अपने टू सेंस. आई थिंक द रियल हीरो ऑफ दिस ड्रामा किसी पिटी मोहब्बत इज फसी बारी खान द राइटर. जैसे आपने भी बोला, जिस खूबसूरती के साथ उन्होंने एक मर्द ने खवातीन के इतने जबरदस्त कैरेक्टर्स लिखे, ये बड़ी एक इनकरेजिंग बात है और ये बड़ी एक इम्प्रेसिव बात है. आई वुड ऑल्सो लाइक टू गिव अ ह्यूज शाउट आउट टू अहमद भट्टी द डायरेक्टर ऑफ किसी पिटी मोहब्बत. अहमद भाई का हमने आखिरी ड्रामा देखा थोड़ा सा हक, जिन जिन लोगों ने हमें थोड़ा सा हक को रिव्यू करते हुए देखा वो ये जानते होंगे और मानते होंगे कि हमने थोड़ा सा हक की बहुत इंतहाई मिट्टी पलीत की थी, खोल के की थी. बट फ्रॉम थोड़ा सा हक टू घिसी पिटी मोहब्बत, एक राइटर के विजन को इस खूबसूरती के साथ एग्जीक्यूट करा के और वो उस मैसेज को लोगों तक पहुंचाना, तो अहमद भट्टी डिजर्व्स अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज. आई थिंक द जॉब, कोई कंटिन्यूएशन के प्रॉब्लम्स नहीं थे, कोई ऐसा नहीं था कि कोई सीन आपको अनबिलीवेबल लगे या कहे ये या क्या बकवास हो रही है, ओवर द टॉप है या ये नहीं होता. बहुत ही खूबसूरती से लिखा गया. और ठीक है, उन्होंने इट वाज लाइक अ सिचुएशनल रियल रियलिटी शो कॉमेडी टाइप, यू नो, रोमांस रोम कॉम, सिचुएशनल रोम कॉम था. और बहुत चीज़ें डाली, फॉर एग्जाम्पल जब सामिया हर रेस्टोरेंट में हरास होने के बाद जब अपना खुद का बिजनेस शुरू करती है, द वे शी इज बाइंग हर बर्तन एंड हर लिटिल थिंग्स, और माँ से कहती है मुझे, एंड आई लव द फैक्ट दैट उसकी माँ से रिलेशनशिप ठीक हो जाती है आखिरी एपिसोड में.
शुरू में जितनी माँ ने उसकी रद्दी किया होता है कि ये तो ऐसी है और जहाँ इतनी शादियां कर रही है, बट एट द एंड ऑफ द डे द मदर लव्स हर, और हम ये देखते हैं कि वो उसको कर्जा देती है, यू नो. आई लव दैट कि रिलेशनशिप्स कितने ज़रूरी हैं, ये कितने प्यारे रिश्ते हैं जिनको हमारे ड्रामे जो हैं वो बिल्कुल एक डीमोनाइज कर देते हैं. I also love the fact कि उन्होंने ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को इन्वॉल्व exactly, इंक्लूड किया है. Exactly. मैं वही कह रही हूँ कि हर कोने में एक छोटी छोटी चीजें टक हुई हुई थी. आई मीन इवन जो उजैर का कैरेक्टर है, ही हैज अ क्रश ऑन दिस एक्ट्रेस नाउ, जो उसको कहती है कि तुम पागल हो गए हो, और जो रद्दी हो जाता है वो कहता है हाँ वो तो क्रश था लेकिन प्यार तुमसे किया. आई मीन हर चीज में छोटी छोटी चीजें टक इन हुई हुई. आई लव द फादर्स कैरेक्टर. तो सुजीरुद्दीन साहब ने इतना अच्छा निभाया अपना कैरेक्टर, एंड यू नो इट वाज लाइक इतना प्यारा रिश्ता. एंड अर्शिया, अर्शिया दैट गर्ल प्लेइंग ताशी, शी हैज डन सच अ गुड जॉब, सच अ गुड जॉब, शी इज सच अ गुड एक्टर यार. जिस तरह बैठ के अपना रसीदें काट रही होती है, यू नो 18,000. आई मीन इट वाज जस्ट सो नाइस टू वॉच, सो नाइस टू वॉच. एक चीज मुझे थोड़ी सी लगी, नोइंग सामिया, वो अपने जो फूड फास्ट फूड जॉइंट है उसका नाम पापा वो नहीं रखी थी, वो कोई खवातीन का नाम कुछ सोच के रखती, तो मुझे लगा कि मामाज कुछ होना चाहिए था, मामाज पिज्जा या पापा अमेजिंग किचन. आप पापा अमेजिंग किचन की जगह मामा अमेजिंग किचन होता या कोई खवातीन की निस्बत से होता कुछ, या अपने ऊपर होता है सामिया तो वो ज्यादा बिलीवेबल लगता मुझे. पापा का जो किचन था वो मुझे इतना बिलीवेबल नहीं लगा. नहीं वो इसलिए इसने रखा क्योंकि अल्टीमेटली पापा ही उसको डिस्करेज करते हैं चौथी शादी करने से. ट्रू ट्रू. और पापा उसको कहते हैं कि तुम इसके पीछे मत भागो, और तुम्हारे देयर इज बेटर थिंग्स फॉर यू इन लाइफ, एंड डोंट रन आफ्टर दिस ड्रीम ऑफ गेटिंग अ हैप्पी मैरिज. And he's the one who discourages her from marrying Uzair. अच्छा बहुत सारे आमना हमारे व्यूवर्स ने हमें टैग करके कहा कि जो उन्होंने पॉइंट मारा क्रिटिक्स वाला कि वो सुशी और मिठाइयों की बातें खुद करते हैं और ड्रामे जब लंबे हो जाते हैं तो फिर हमें कहते हैं कि ड्रैग हो गया, तो वो कहा कि हमारे हम पे मारा तो हमें खुशी हुई अगर फसी भाई ने हमें सोच के ये लिखा तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बड़ी रीच है यार, खुशी की बात है. तो मैं थोड़ा सा बहुत क्यूट और बहुत मजे का था, बहुत जबरदस्त, बहुत अच्छा ड्रामा था और बहुत मजा आया देख के. आई विश के थोड़ा सा झलक एक अस्मारा और श्वेबी बेबी की भी दिखा देते वो आखिरी एपिसोड में. श्वेबी बेबी या अस्मारा और श्वेब के बेबी की ठीक है ओके बट थोड़ा सा अस्मारा को भी आखिरी सीन में जब वो रिबन कटिंग होती है रेस्टोरेंट में बैठे होते हैं, तो इट वुड हैव मेड सेंस कि यू नो बहन और बहनोई भी होते हैं वहां पे साथ, तो वो थोड़ा सा मैंने उनको मिस किया. और बहुत अच्छा था बट जी एक जबरदस्त ड्रामा था घिसी पिटी मोहब्बत. अनफॉर्चुनेटली रेटिंग और रेटिंग्स तो खैर उसकी आई बट ट्रेंडिंग और उस तरह के नहीं हुआ, बट दिस इज वन ऑफ दोस ड्रामास आई होप कि आज से 5-6-7 साल बाद हॉट गोल्ड टाइप सेगमेंट्स अगर कोई और भी करे तो उसको जरूर रिव्यू करें और किसी पॉइंट पे ज्यादा लोग इसको देखें, क्योंकि बड़े जबरदस्त मैसेजेस थे जो हम बात करते आ रहे हैं, राइटिंग जिस खूबसूरती के साथ, डायरेक्शन एंड ऑल द एक्टर्स इन्वॉल्व, सबा फैसल साहबा, समीना अहमद साहबा, रमशा अगेन, एवरीबडी, ऑल ऑफ दीज एक्टर्स, ऑल द टीम पुट टुगेदर, आई थिंक दे ऑल वर्क रियली वेल. बहाज दानियाल who played this boy Uzair, Shahud Alvi saab, Shaheen Khan, sab ke saath, everybody, Ali Abbas, everybody who was part of this drama, I think they did a fantastic job. So congratulations to the entire team and hopefully inshallah we will, agar Ghizi Piti Mohabbat ka ek sequel bane to mere khayal mein gunjayish hai banne ki, to bana. Aur message yahi hai ki ek mard ke baghair bhi aurat jo hai wo zinda reh sakti hai. और ये बिल्कुल भी बुरा मैसेज नहीं है, ये बिल्कुल भी बुरा मैसेज नहीं है, बिल्कुल भी बुरा, जो जिस सर्कमस्टेंसेस से सामिया गुजरी है ये कोई बुरा मैसेज नहीं है. नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, एक्सेलेंट जी. और एक पप्पी करी देता हूँ मैं, किस टू द एंटायर टीम ऑफ किसी पे टीम, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली. फाइनली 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 पहली सी मोहब्बत की पहली किस, पहली सी मोहब्बत मांगो आमना. अच्छा आपने जितना टाइम लगाया आमना, मुझे लगा कि कुछ इसमें कुछ आप कन्विंस नहीं है, कुछ खुश नहीं है आप दिल से. बिल्कुल गलत लगा क्योंकि आपको मेरी शक्ल नजर नहीं आ रही. अच्छा अच्छा. आई एक्चुअली रियली एंजॉयड द फर्स्ट एपिसोड ऑफ पहली सी मोहब्बत, क्योंकि आप देखिए हसन के जरूरी नहीं कि एक किस्म का ड्रामा आपको अच्छा लगे, यू नो हमें रकीब से बहुत अच्छा लगा, रक्से बिस्मिल बहुत अच्छा लगा, डंक हम देख रहे हैं, ये सारे डिफरेंट इनके जॉनर्स हैं, डिफरेंट थीम्स हैं,
पहली सी मोहब्बत की थीम बिल्कुल फर्क है. इट इज अ प्योर लव स्टोरी. इट इज जस्ट अ लव स्टोरी. इट्स अबाउट दीज टू कैरेक्टर्स, रक्षी प्लेड बाय मायाली एंड असलम एंड असलम प्लेड बाय शरिया मुनव्वर. और इनके इर्द गिर्द जो लोग हैं इनके खानदान में, वो इनसे जुड़े हुए हैं. अब आप मुझे ये बताएं कि पहली बात ये कि इट इज सो रिफ्रेशिंग टू सी टू एक्टर्स जो कि टेलीविजन से शुरू हुए और फिर फिल्म में गए और फिर टेलीविजन में वापस आए. उनमें एक जिसे कहते हैं ना लार्जर देन लाइफ स्टार ऑरा है दोनों में, कि एक तो वो दोनों एक्टर्स बहुत अच्छे हैं, ऊपर से दोनों इंतहाई हसीन हैं. उनको देख के ना कुछ आपको फील गुड फैक्टर एकदम हो जाता है. डू यू अग्री? I absolutely agree with you, and if you ask me, I think for me the highlight of the first episode and what I think would be the highlight of the entire drama is going to be Shahryar and Maya's sizzling, sparkling chemistry. वो जो scene है जिसमें Shahryar comes and Aslam comes and puts his hand on her mouth. बिल्कुल. और वो जितनी कुर्बत है उनके बीच में और जो आपको ऐसे लग रहा है कि पीछे फुलझड़ियाँ पटाखे और आगे जल रही हैं. आप कहानी के साथ साथ चल रहे होते हैं, कहीं भी आप ये नहीं कहते ओ ये क्या बकवास है, ये नहीं हमने देखनी. सीन टू सीन आप चल रहे होते हैं. जब रक्षी के अब्बा घर आते हैं दुल्हन लेके, आई मीन यू लाइक ओ हेल, एफ कहने लगी थी, ओ माई गॉड व्हाट हैज हैपेंड. अच्छा तो ये क्या हम इस पॉइंट पे शबीर जान साहब की थोड़ी और तारीफ कर सकते हैं? बिल्कुल करें यार. वो उनको अभी हमने उसमें देखा यार, वो कयामत में हम कितनी तारीफ कर यार. वो कैसे ये करते हैं मुझे उनकी नहीं समझ आती यार. वो हर ड्रामे में आप देखें यार, वो हाउ डज इट, वो पूरा अपने आप को चेंज कर देते हैं यार. इट्स लाइक इज समबडी एल्स. सो अब आप ये बताएं, मैं कराची में, आप लाहौर में, शबीर जान कहां है? मुझे नहीं पता. शायद कराची में. यार व्हाट एन एक्टर यार, व्हाट अ लेजेंड यार, व्हाट अ लेजेंड. हसन, आई थिंक एवरीबॉडी वाज सो गुड. आई मीन लेजेंड तो लेजेंड है ही, बट आई मीन आई फेल्ट एवरीबॉडी वाज सो, इट वाज सो वेल कास्टेड. शेरू वाज सो गुड इन हिज इन द फर्स्ट. शेरू वाज सो गुड. या वो लगता नहीं है यार ये शेरू गॉट लाइक, या इट्स नॉट लाइक शेरू. ना शेरू का अमेरिकन एक्सेंट नजर आ रहा है, ना वो पंजाबी ठेठ लाहौरिया एक्सेंट नजर आ रहा है. It appears and it's so evident that he's put in so much effort. Rabia Butt was so good. Rabia Butt, and she looks Rabia so haseen. Oh, itni it wo hai haseen. Rabia Butt ki husn ke kya apne baatein karni. Rabia Butt haseen tareen, aur wo paon mein pazeb, aur wo mehndi, aur wo dupatta, aur wo jis tarike se us mob ko jaake address karti ke aap log kya chahte the, aapki behan betiyan ghar mein aaye, matlab it was like nazar aata hai ki yaar this woman has seen the bad side of life. So Rabia Butt knows how to protect herself. So Rabia Butt to mere khayal mein Lahore mein hi hai, to ye to fir mera banta hai mere. Kar le fir aap. Nosheen Shah, so good, so natural. Aur again aisi relationship se kitni khushi hoti hai ki yaar har banda ek dusre ke gala nahi noch raha ki nahi isko katto, isko zeher de de, chini mang rahi hai na to usko cyanide de do raste mein, matlab nahi. इतना अच्छा फ्लो था. वो हलवा बना रही है, चीनी अहमद को कहती है वो नहीं लाता, लेके जाती है, कहती है अहमद को मत देना हलवा. इट वॉज ब्यूटिफुल. रात को जिस तरह वो सो रहा है, छत से छत मिली हुई है, उसको रोने की आवाज में रो के धाड़े मार मार के वो रो रही है. एंड अच्छा शहरियार को अगर आप देखें, ही एक्चुअली लुक्स लाइक अ कॉलेज बॉय. मैं देख रहा था, मैंने कहा यार कि टोटली शहरियार प्रॉब्ली इन हिज अर्ली 30s, आई थिंक सो. But he, the way that he's transformed himself for this role, his entire body language, the demeanor, the way that he's dressed up, his entire styling and all of that, he looks like he's in his early 20s, yaar. So he is either 18 or 20. He is shown to be right now 18 years old. Because wo kehta hai na, mere 2 saal reh gaye hain BA mein, mujhe mat Karachi se leke jao Hyderabad. To BA aap 20 saal pe karte hain, to uska matlab hai ye 18-20 ke beech mein hai. लग रहा है अब ये ठीक है, थोड़ा सा स्ट्रेच है, लेकिन ही लुक्स द पार्ट. मैं ये आई फील दैट क्योंकि ये, सॉरी हसन मैं बात पूरी कर लूं, ये थोड़ा सा टाइम लैप्स दिखाएंगे लाइक असलम एंड रक्षी थ्रू टाइम. मुझे लगता है शहरयार वजन भी लूज करेगा, दाढ़ी भी रखेगा, और वो दिखाएंगे उसको एज करते हुए. मैं ये कह रहा था कि ही इज एक्चुअली लुकिंग यंगर देन व्हाट ही लुक्ड इन जिंदगी गुजार है यार, ऑल दिस इयर्स अगो. लुक एट हिज एवोल्यूशन यार, एज एन एक्टर, एज एन आर्टिस्ट एंड एज अ पर्सन, हाउ ही इज इवॉल्वड ओवर दिस इयर्स. एंड हर परफॉर्मेंस आप शहरयार की देखें,
पिछली परफॉर्मेंस से जब आप कंपेयर करते हैं तो यू कैन सी द इम्प्रूवमेंट, यू कैन सी द हार्ड वर्क एंड द डेडिकेशन दैट ही पुट्स इनटू हिज कैरेक्टर्स. जब हमने देखी थी उनकी परे हट लव, हम लोग जब थे वहां पे एंड आई वेंट अप टू एंड आई हग्ड हिम एंड आई सेड यार यू वर सो गुड. जो मूंछ के साथ उनका जो कैरेक्टर था और वो एक जो हिल के ऊपर खड़े होकर उनका एक सीन था जब नदीम साहब का कैरेक्टर पासेस अवे. Yes, beautiful scene there. And then when I saw him here, it is evident. It shows that he's put in that effort in creating Aslam. जो वो weight lose किया, जो अपने जो सारी चीजें की, so good. Maya again, Maya को आप देखें इस रक्षी के किरदार में, वो instantly आपको connect कर जाती हैं. आपके जो इमोशनल साइड है आपको इंस्टेंटली रक्षी से प्यार हो गया, प्यार हो गया रक्षी से. हाँ, आपको रक्षी से इमीडिएटली प्यार हो जाता है. I mean, those big ethereal eyes and, you know, वो नजाकत रक्षी की, वो डेलिकेसी रक्षी की, आपको इमीडिएटली प्यार हो जाता है. और अगेन हसन, मैं ये कहना चाहूंगी यहाँ पे, जब बार बार हम शक्ल सूरत की बात करते हैं, इट्स नॉट अबाउट बींग गुड लुकिंग और ब्यूटिफुल, मगर हम इस चीज को डिनाई नहीं कर सकते. जब हम टीवी देखते हैं, you want to see a fantasy, you want to see beautiful people. Absolutely, ये बात तो सिराज भाई भी करते हैं. Exactly, you want to see beautiful people, and when you give Shahryar, Munawwar, and Maya Ali in one frame, it does just makes a really beautiful frame. और अगर आप सोने पे सुहागा है कि दोनों को acting भी आती है, और सोने पे सुहागा है कि उनकी chemistry भी है. और जैसे कि यार अंजुम शहजाद की डायरेक्शन, बिल्कुल मैं यही कहने लगा था, जो डायरेक्शन या फायजा इफ्तिखार की राइटिंग एंड हसन, इवन द साउंडट्रैक, द ओएसटी, इट्स सो वेल निट इनटू द स्टोरी कि जब यू नो असलम हाथ रखता है रक्षी के मुंह पे और पीछे बजना शुरू होता है गाना, तो आपको समझ आती है कि यार ये बनाई इसके लिए. इट्स सो वेल सांग एंड अली संग इट सो वेल. इट्स ऑल कम टुगेदर परफेक्टली. I hope कि ये perfect ही रहे. अली के जो दो OSTs है ना, ये पहली सी मोहब्बत और इससे पहले मुश्क, मैं कहता हूँ कि अली ने कमाल कर दिया है दोनों. कमाल कर दिया है, बिल्कुल बिल्कुल. ठीक है आमना, आज का हमारा रिव्यू काफी लंबा हो गया, थोड़ा लंबा नहीं हो गया, काफी लंबा हो गया. बट आई होप के आई एम श्योर के हमारे व्यूवर्स भी समझेंगे इस बात को कि ड्रामे बड़े जबरदस्त थे, बहुत ज्यादा ड्रामे थे, और मोहब्बत को भी ड्यू क्रेडिट के साथ रिव्यू करना था उसके फाइनल एपिसोड को. सो होप यू गाइस एंजॉयड दिस एपिसोड. अपना फीडबैक अपने कमेंट्स की सूरत में हमें जरूर दीजिएगा. कुछ लोगों ने कहा कि हम आपके कमेंट्स को हार्ट्स नहीं दे रहे, वो हमारा थोड़ा सा बैक एंड पे कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, इस वजह से आपने देखा होगा कि मैंने पिछली बार कुछ कमेंट्स को रिस्पॉन्ड किया तो वो अपने पर्सनल जी मैंने भी कुछ किया. जो लोग मुझे पर्सनली एड्रेस करते हैं विद क्वेश्चंस, उनको मैं अपने पर्सनल यूट्यूब से भी रिप्लाई कर रही हूं. वो हम पर्सनल कर रहे हैं, वो होपफुली ये जो बग है छोटा मोटा वो फिक्स हो जाएगा, तो वी विल गो बैक टू गिविंग यू हार्ट्स एंड रिप्लाइंग टू यू ऑन थ्रू द समथिंग हॉट चैनल. तब तक प्लीज बेयर विद अस एंड सॉरी अपोलॉजीज फॉर एनी इनकन्वीनियंस दैट दिस मे कॉज टू यू. और आप सबकी दुआओं का और बहुत सा शुक्रिया, मैं अब बिल्कुल ठीक हो चुका हूं अल्हम्दुलिल्लाह. अल्हम्दुलिल्लाह. और अगर वही बात है कि अगर हसन अगर ना भागे होते लाहौर शादी के लिए तो मेरी शादी के लिए नहीं, वो भाई शादी मेरी शादी नहीं हो रही, मेरे कजन की शादी जिससे मैं लाहौर में हूँ. बट कोशिश करें कि यहाँ से भी आप लोगों के लिए जबरदस्त जबरदस्त किस्म की वीडियोस करें, इंटरव्यूज करें. अगर कोई रिकमेंडेशंस हैं आप लोगों की उन आर्टिस्ट के लिए जो लाहौर में है तो जरूर बताइएगा, हम जरूर उनका इंटरव्यू करेंगे. ठीक हो गया, अब मेरी और आपकी और आमना की मुलाकात होगी आप लोगों के साथ होपफुली इंशाल्लाह वेंसडे को विद हॉट बाइट्स. पिछले हफ्ते हमने इसलिए नहीं किया क्योंकि आमना की तबीयत खराब थी, बट अल्हम्दुलिल्लाह नाउ शी इज फाइन. तो इस हफ्ते करेंगे और कोशिश करेंगे. आमना इज आल्सो गोना डू सम इंटरव्यूज एंड आई एम आल्सो एब्सोल्युटली ट्राइंग टू गेट सम आर्टिस्ट फॉर यू. तो उन सब बैक, आमना इज बैक इन एक्शन, आमना इज बैक इन एक्शन अल्हम्दुलिल्लाह. तो इजाजत दीजिए, हमें प्लीज सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे हिट करें ताकि आपको आने वाली इन सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आए, और प्लीज हमें इंस्टाग्राम पे भी जरूर फॉलो करें क्योंकि जब भी हम किसी को इंटरव्यू करेंगे या कोई नई वीडियो करने जा रहे होंगे तो सबसे पहले आपको वहां पर पता चलेगा. खुदा हाफिज़.